भाई ये है अपनी i20 में न्यू अपडेट। इसमें ब्लैक शीशे और भाई अंदर कुछ ऐसा स्टीरियो है। भैया हम तो नॉर्मल की तरीके से ज़्यादा कुछ अपडेट तो हम कर मतलब ज़्यादा कुछ मॉडिफाई तो हम करवाते ना गाड़ी वाड़ी ने। अंदर हम लगाना चाहते तो इसमें लगा सकते हैं एंड्रॉयड, बट पसंद नहीं है। अब इसमें सामने थोड़ी लाइट लग रही फ्लैशिंग वाली, ये देखो, ये देखो गाड़ी। अब भाई इसमें जो बेस ट्यूब है आपकी, जो ये है 4 चैनल का एम्प है, 4 चैनल का एम्प है। और बेस ट्यूब पॉनियर की बेस ट्यूब है, ये बेस ट्यूब है। एंड इसकी साउंड टेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो में होएगी भाई। अगर आप कहोगे तो कर देंगे, नहीं तो भाई कोई बात ही ना है। ये गाड़ी का अंदर से व्यू है। और ये भाई पूरी ब्लैक अपनी गाड़ी। मिलते हैं भाई नेक्स्ट वीडियो में।